जितनी भी डीजल की गाड़ी हैं उनको टाइम टू टाइम ईजियर क्लीनिंग और इंटरकूलर वगैरह क्लीनिंग जो होती है वो करवानी चाहिए। अराउंड ये गाड़ी 1 लाख के आसपास चल चुकी है। VW पोलो है डीज़ल। तो इसका ये EGR वगैरह और जितना एग्जॉस्ट सिस्टम है वो कार्बन क्लीन करना होता है। और कुछ डीजल गाड़ी जैसे ये की है इसमें भी थ्रोटल बॉडी है और कुछ में नहीं होती है। बाकी ये इसका EGR कूलर है और EGR मोटर इसमें लगी होती है, इसी को EGR बोलते हैं। ये मोटर जो आप देख रहे हैं ये इसकी मोटर है। और कुछ में ये मैनुअल होता है यानी कि मैकेनिकल होता है, कुछ में मोटर लगी होती है। अलग अलग तरीके की गाड़ी के हिसाब से होता है। इसमें मोटर लगी हुई है और ये इसकी प्रॉपर इसके एग्जॉस्ट पाइप वाइप थ्रोटल बॉडी वगैरह ये सब प्रॉपर साफ़ करेंगे। जितने सेंसर वगैरह हो गए वो साफ़ करेंगे और जो धोने वाली चीज़ें पाइप वगैरह वो धोएंगे।